टॉप 5 फैक्ट अबाउट बर्ड्स। नंबर 1, मोर के पंख को माइक्रोस्कोप से देखने पर कुछ इस तरह दिखाई देते हैं जैसे किसी ने भून रखा हो, शायद इसलिए मोर के पंख इतने खूबसूरत होते हैं। नंबर 2, ये फैक्ट जान के आप बहुत हैरान होने वाले हैं। चमगादड़ों की एक छोटे बस्ती एक साल में 1000 किलो कीड़े और 6 करोड़ खटमल खा लेते हैं। नंबर 3, लगभग हर साल 1000 पक्षी शीशे वाली खिड़कियों से टक्कर होने के कारण मर जाते हैं। नंबर 4, अगर एक बतख के बच्चे ने पैदा होने के 10 या 20 मिनट के अंदर आपको देख लिया तो वो आपको माँ समझ लेगा। नंबर 5, क्या आप जानते हैं हमिंग बर्ड चल नहीं सकते हैं?